वीडियो को पूरा जरूर देखें, इस वीडियो में मजा आने वाला है। अब इन भाई साहब तो उधर क्या बोल रहा था? कैसे बोलते हैं? अगर तेरा दिमाग गर्म हो गया तो तू क्या कर लेगा? मैं बोल रहा था कि एक बार अगर मेरा दिमाग गर्म हो गया ना तो ठंडा भी फटाफट हो जाता है। ठीक है, तुम पहली बार आया ना इधर, बोलना चाहिए ना, पड़ोसी है ना। मैंने सबसे कहा गलत लोगों का साथ छोड़ दो, सबने मेरा ही साथ छोड़ दिया। हंसते रहा कर, हंसते में बड़ा अच्छा लगता है तुम। अरे कुछ लोग कह रहे हैं तेरी टांग तोड़ देंगे, फिर मैंने भी कह दी आ जाइयो कभी भी। आड़ी बाड़ी में लगा। यार राजू किधर है तू? आड़ी बाड़ी में। राजू सिर्फ एक सवाल पूछने थे। क्या? क्या आपके घर में चिंटू है? नहीं। बस मेरे को एक मौका देंगे, इन भाई साहब का शेर ही कुछ अलग है। हो जाएंगे। आइए सुनते हैं। रोशनी चांद से होती है सितारों से नहीं, मेरी कश्ती वहां डूबी जहां पानी कम था। जैसे कि इन भाई साहब ने चप्पल निकालने का कुछ नया ही तरीका अपना लिया है। आइए देखते हैं। भैया चट मंगनी पट ब्याह के बाद में नई स्कीम आई है, चट ज्वाइनिंग पट रिटायरमेंट। भाई ये क्या लिखा है? कुत्ता है तो कुत्ता। ओ भैया, बंदूक से निकली हुई गोली भी एक बार रुक सकती है, दिशा भटक सकती है, लेकिन जेब में 65 रुपए लेकर जा रहे ठेके की तरफ शराबी को दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती भैया। हाँ, आज के लिए बस इतना ही, और आएंगे आप नेक्स्ट वीडियो में लेके। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। शेयर कमेंट जरूर करें।